स्वामी जी, अब वक्त हो गया आज की संजीवनी का। संजीवनी का आज का वीडियो आयुषी ने भेजा है छत्तीसगढ़ से। नमस्कार साथियों, आज मैं आपको इस नीले भटकटैये के फूल के बारे में बताऊंगी। इसका जो ये पीला वाला भाग है, पर्पल कलर के फूल के अंदर ये येलो कलर का केसर जैसा एक पार्ट होता है। ये यूज़ आता है जब आपको ज़्यादा खांसी हो, गले में खराश हो और आपकी 15-20 दिन से भी ज़्यादा, महीने भर भी पुरानी खांसी हो, तो आप इस पीले वाले पार्ट को तोड़कर, ये देखिए बहुत ही थॉनी होता है ये, बहुत ही ज़्यादा कांटे वाला, तो आप इस पीले वाले भाग को तोड़कर, मतलब एक एक इसको लेकर गुड़ की गोलियां बनाएं और उन गोलियों को आप स्टोर करके रख लें और आप उसको दिन में जितने बार भी आपको खांसी का फील हो रहा है या 8-10 बार, उसको जब मन करे एक एक गोली डालें मुंह में और उसको अंदर कर लें, आपकी खांसी जड़ से खत्म हो जाएगी। ये स्वामी जी भटकैया नाम भी बड़ा कमाल का इसका। ये जबरदस्त उपाय बताया। हाँ, ये कंटकारी कटेली की कई प्रजातियां हैं। ये सच में कफ कोल्ड के लिए हमारे यहाँ तो कंटकारी अवलेह है, कंटकारी वटी, इसको तो पूरा इसका पंचांग सहित लेकर के इसको उबाल करके पूरे परिवार को पिला दो। सर्दी जुकाम कफ कोल्ड नज़ला, जिनको परिवार में जेनेटिक जो है रेस्पिरेटरी सिस्टम वीक है, वो भी इससे ठीक हो जाएगा। और गुड़ तो अपने आप ही कफनाशक होता है। तो ऐसे ही अजब गजब प्रकृति के रहस्यों को संजीवनी के माध्यम से खास करके बहनें आयुषी सहित सबके लिए एक बार जोरदार अभिनंदन है। ऐसे ही धरती की संजीवनी आपको आप तक संप्रेषित कर रहा है इंडिया टीवी। और योग तो संजीवन बूटी है ही, और औषध के साथ रघुपति भगति संजीवन मूरी अनुपान श्रद्धा मति पूरी। बहुत बहुत धन्यवाद, प्रणाम। बहुत शुक्रिया स्वामी जी, बहुत बहुत धन्यवाद।